गाइज वेलकम टू यू माय यूट्यूब चैनल गुरु कृपा मैकेनिकल वर्क। गाइज आज हमारे पास है हायर कंपनी की सिंगल डोर फ्रिज जिसमें कट कट की आवाज़ आ रही है, बाकी फ्रिज ठंडा नहीं कर रहा है। आइए देखते हैं क्या प्रॉब्लम हो सकती है। गाइज फ्रिज के बैक साइड लगे कंप्रेसर में ओवरलोड और रिले को हम चेक करते हैं, तब देखते हैं गाइज कि हमारा ओवरलोड में कंटिन्यूटी तो आ रही है, बाकी रिले खराब हो गया है जिसमें कंटिन्यूटी नहीं आ रही है। तो देर किस बात की दोस्तों, हमारे पास है दूसरा नया ओवरलोड और रिले और हम इसको लगा कर देखते हैं कि हमारा फ्रिज चलता है कि नहीं। नया रिले और ओवरलोड कंप्रेसर में लगा देते हैं दोस्तों और देखते हैं चला के, तो हमारा फ्रिज चल जाता है। ये देखिए दोस्तों, अब हमारा फ्रिज ठीक हो गया है। फ्रिज का डिस्चार्ज लाइन हीट भी होने लगा है और इधर फ्रीजर में बर्फ़ भी आना शुरू हो गया है दोस्तों।